खुला और ओपन चैलेंज है भजन, इस प्राइस में अगर कोई बंदा बकरे दे मैं पैसे नहीं लूँगा। 1,25,000 में पूरा लाट है भजन माशाल्लाह से। 30,000 रुपया तो डीजी खां से सस्ता है। लाहौर में तो इस तरह का आपको 2 लाख रुपए का, फैसलाबाद में 2.5 लाख 1.5 लाख से कम तो आपको मिलने ही नहीं है भजन लाट में बकरा जो साबिर गोट फार्म आपको दे रहा है ना भजन। खुला और ओपन चैलेंज है भजन, इस प्राइस में अगर कोई बंदा बकरे दे मैं पैसे नहीं लूँगा। 1,25,000 में पूरा लाट है भजन माशाल्लाह से। 30,000 रुपया तो डीजी खां से सस्ता है। लाहौर में तो इस तरह का आपको 2 लाख रुपए का, फैसलाबाद में 2.5 लाख 1.5 लाख से कम तो आपको मिलने ही नहीं है भजन लाट में बकरा जो साबिर गोट फार्म आपको दे रहा है ना भजन। खुला और ओपन चैलेंज है भजन, इस प्राइस में अगर कोई बंदा बकरे दे मैं पैसे नहीं लूँगा। 1,25,000 में पूरा लाट है भजन माशाल्लाह से। 30,000 रुपया तो डीजी खां से सस्ता है। लाहौर में तो इस तरह का आपको 2 लाख रुपए का, फैसलाबाद में 2.5 लाख 1.5 लाख